ये दुनिया वाले क्यों हमें कमज़ोर समझ रहे ये दुनिया वाले क्यों हमें कमज़ोर समझ रहे हैं। तारीख का पन्ना खोल कर देख लो, चाँद पर हम भी गए। तारीख का पन्ना खोल कर देख लो, चाँद पर हम भी गए। दुनिया की हर खुशी हमारे बगैर अधूरी है। दुनिया की हर खुशी हमारे बगैर अधूरी है। दुनिया के चमन में फूल हम ही ने खिलाए हैं। दुनिया की चमन में फूल हम ही ने खिलाए हैं। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आया तो कमेंट में लिख के हमें ज़रूर बताएं। इसे लाइक करें, आगे शेयर करें। अगर इस तरह का वीडियो देखना पसंद करते हो तो मेरी इस चैनल SRTNK को सब्सक्राइब करें।